हेलो एवरीवन, व्लॉग चाहे पूरा देखो या मत देखो, लास्ट 2 मिनट जरूर देखना। ਕੜਾਂ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਨਾ ਔਕੜਾਂ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਪਿੰਡੋਂ ਉੱਠ ਪਊਆ ਬਲਾ ਤੇ ਆਣ ਫੜਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਆ ਕੇ ਚੱਕੀ ਗਾਲੀ ਜੀਟੀ ਯਾਰਾਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਤੇਲੇ ਦਾ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਤਾ ਰੱਖਿਆ ਉਹਦੇ ਦੀ ਆ ਗੋਰੀ ਸਾਡਾ ਹਾਲ ਪੁੱਛਦੀ ਉਹ ਜਿੱਦੇ। ਹੈਲੋ ਐਵਰੀਵਨ, ਕੈਸੇ ਹੋ ਭਾਈ ਸਭ ਲੋਕ, ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਟੂ ਅਨਦਰ ਵਲੌਗ। ਔਰ ਹਾਈਲਾਈਟਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਮੇਂ ਦੇਖ ਲਿਓ ਹੋਗੇ, ਟ੍ਰੇਲਰ ਮੇਂ ਹਮ ਕਹਾਂ ਹੈ ਅਭੀ ਵੀ, ਮਤਲਬ ਅਭੀ ਜਬ ਫਲਾਈਟ ਕਾ ਵੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। ਫੂਡ ਕੋਰਟ ਆਏ ਹੋਏ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਏਅਰਪੋਰਟ ਭਾਈ, ਔਰ ਸੁਬਹ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਹਮ 5:30 ਵਜੇ ਘਰ ਸੇ ਨਿਕਲ ਆ ਗਏ, ਆਪਣਾ ਚੈੱਕ ਇਨ ਵਗੈਰਾ ਕੀਆ ਸਭ ਕੁਛ। ਹਰਸ਼ਾ ਵੀ ਇਡਲੀ ਲੈ ਕੇ ਘਰ ਸੇ ਖਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਤੇ ਲੋਕ, ਠੀਕ ਹੈ, ਯੇ ਏਅਰਪੋਰਟ ਪੇ ਖਾਨੇ ਵਾਲੇ ਲੋਕ। ਮੈਂ ਘਰ ਸੇ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਟੀਨ ਪੀਆ ਥਾ ਔਰ ਸੈਂਡਵਿਚ ਖਾ ਲਿਆ ਥਾ, ਬਸ ਇਹ ਖਾ ਕੇ ਫਟਾਫਟ ਨਿਕਲੇਂਗੇ। 8:40 ਕੀ ਹਮਾਰੀ ਫਲਾਈਟ ਹੈ, 7:50 ਹੋ ਗਏ ਹੈ, ਤੋ ਬੋਰਡਿੰਗ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਬਸ ਇਹ ਖਾ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਤੇ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਚਲੋ। ਔਰ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਹੋਣੇ ਵਾਲਾ, ਪਹਿਲੀ ਬਤਾ ਰਹੀ ਹੂੰ ਬਲੌਗ। ਚਲੋ ਬੰਨੂ, ਉਹ ਦੇਖੋ ਨਾ ਆਪਣੀ ਬੋਰਡਿੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਭਾਈ, ਗੇਟ ਓਪਨ ਹੋ ਚੁੱਕੇ 10:00 ਔਰ ਯਹਾਂ ਸੇ 11 ਮਿੰਟ ਲਗੇਂਗੇ, ਲੈਟਸ ਗੋ ਭਾਈ। ਚਿਹਰਾ ਕਿਤਨਾ ਚਮਕ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਮਸਤ ਫ੍ਰੀਲੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਮ। ਯਹਾਂ ਇਹ ਭਾਰੀ ਸਾ ਬੈਗ, ਪਰ ਹਰਸ਼ਤਾ ਬੋਲ ਰਹੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਜ਼ਰ ਕਰ ਲਓ, ਮਤਲਬ ਕਿਉਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਚਾਂਸ ਦੇਣਾ ਬਾਈ ਚਾਂਸ 7 kg ਅਗਰ ਉੱਪਰ ਵੀ ਹੋਗਾ ਤੋ ਬੇਫਿਜ਼ੂਲ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਜਸਟ ਫਾਈਨਲ ਕਾਲ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਢੂੰਡ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬਚਾ ਹੈ ਕਿਆ, ਤਬ ਪਹੁੰਚੇ। ਔਰ ਇਹ ਜੋ ਆਪ ਚਿਹਰਾ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਏਗੀ ਨਾ, ਕਹਿ ਰਹੀ ਅਰੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਰਾਮ ਸੇ ਚਲੋ, ਅੱਛਾ ਹੋ ਭਾਗ ਭਾਗ ਕੇ ਆਇਆ ਹੂੰ ਭਾਈ, ਵਰਨਾ ਸੋ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਬਾਲੀ ਮੇਂ ਹੁਆ ਥਾ ਵੋ ਜਾਤਾ। ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਲਾਸਟ ਮੂਮੈਂਟ ਮੇਰੇ ਸੇ ਆਗੇ ਨਿਕਲ ਗਿਆ, ਕਹਿ ਰਹੇ ਤੁਮ ਲੇਟ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਬੜੀਆ। ਜਸਟ ਅਬਾਊਟ ਟੂ ਚੈੱਕ ਇਨ, ਲੈਟਸ ਗੋ। ਉਹ ਲੇਡੀ ਪਾਇਲਟ ਹੈ, ਲੇਡੀ ਪਾਇਲਟ ਹੈ, ਲੇਡੀ ਪਾਇਲਟ ਹੈ। ਤੋ ਭਾਈ ਬੋਰਡਿੰਗ ਤਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਬੈਠ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਸਟੋਰੀ ਕੇ ਲਈ ਉਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਮਲਟੀਪਲ 3-4 ਵਾਰ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਬਣ ਚੁੱਕੀਆਂ, ਫਾਈਨਲਾਈਜ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕੌਣ ਸੀ ਜਾਏਗੀ। ਵਿੰਡੋ ਸੀਟ ਮੇਰੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਸੇ ਛੀਨੀ ਗਈ ਹੈ, ਅਭੀ ਕੇ ਵੀ ਤੁਮੇ ਦਿਖਾ ਦੋ, ਅਭੀ ਕੇ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦੋ, ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਦਿਖਾ, ਪ੍ਰੂਫ ਸਾਥ ਲੈ ਕੇ ਚਲਤਾ ਹੂੰ ਮੈਂ। ਅਰਸ਼ਦਾ ਨੀ ਤੈਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਜੀ ਲੱਗਦਾ, ਦੇਖ ਦੀਵਾ ਜਗਦਾ, ਨੀ ਤੈਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਤੂੰ ਮੋਰਾ। ਸੋ ਆਫਟਰ 3.5 ਘੰਟੇ ਦੀ ਫਲਾਈਟ ਕੇ ਬਾਅਦ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ ਦੁਬਈ ਹਬੀਬੀ। ਟ੍ਰੇਨ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਬੈਗੇਜ ਕਲੇਮ ਕਰਨ ਕੇ ਲਈ ਟ੍ਰੇਨ ਮਿਲ ਗਈ, ਬਿਲਕੁਲ ਬਹੁਤ ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ ਪਲੇਸ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਮ ਭਾਈ ਕਈ ਫੋਰਨ ਮੈਂ ਟਰੈਵਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਕੋਈ ਅਨਹੋਨੀ ਨਾ ਹੋ, ਐਸਾ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਤਾ, ਆਤੇ ਹੀ ਹਮਾਰਾ ਬੈਗ ਲਗੇਜ ਐਕਸਚੇਂਜ ਹੋ ਗਿਆ, ਮਤਲਬ ਸੇਮ ਬੈਗ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਔਰ ਕੇ ਸਾਥ ਐਕਸਚੇਂਜ ਹੋ ਗਿਆ। ਕਿਸਕੇ ਸਾਥ ਹੁਆ, ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਦੇਖੋ ਅੰਕਲ ਖੜੇ ਹੈ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਹੀ, ਰੈੱਡ ਬੈਗ ਤਾਂ ਦੋਨੋਂ ਕਾ, ਤੋ ਗਲਤੀ ਸੇ ਹਮ ਲੈ ਗਏ ਉਨਕਾ ਬੈਗ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਰਿਲਾਈਜ਼ ਹੋਇਆ, ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਅਰਸ਼ਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਬੈਗ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਫਿਰ ਚੇਨ ਹੀ ਖੋਲ੍ਹੀ ਫਟਾਫਟ ਚੈੱਕ ਕੀਆ, ਓ ਮਾਈ ਗੋਡ, ਫਿਰ ਯਹਾਂ ਪੇ ਜੋ ਲੋਸਟ ਐਂਡ ਫਾਊਂਡ ਹੈ ਵਹਾਂ ਇਨਕਾ ਸਬਮਿਟ ਕੀਆ ਬੈਗ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਥੇ ਹਮਾਰੇ ਵਾਲਾ ਬੈਗ ਨਾ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਭਾਈ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਅਗਰ ਬਾਹਰ ਚਲਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਵੀ ਦਿੱਕਤ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਫੋਰਚੁਨੇਟਲੀ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਹੋਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਵੀ ਲੋਸਟ ਐਂਡ ਫਾਊਂਡ ਮੈਂ ਕੰਪਲੇਂਟ ਲਿਖਵਾ ਦਿੱਤੀ। ਅਭੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਬੈਗ ਕਲੈਕਟ ਕੀਆ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੋਲਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰਾ ਬੰਦਾ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਤਾਂ 30 ਮਿੰਟ ਲਗੇਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਪੂਰਾ ਹੀ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸਕੇ ਥਰੂ, ਇਟ ਵਿਲ ਟੇਕ 25-30 ਮਿੰਟਸ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਹਮੇ ਆਪਣਾ ਬੈਗ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਮਤਲਬ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਬਾਲੀ ਸੇ ਨਿਕਲਤੇ ਹੋਏ ਕਾਨੂੰਨੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਇਸ ਵਾਰ ਦੁਬਈ ਮੇਂ ਗੁੱਸੇ ਹੋਈ ਹੈ। ਆਵਰ ਲੱਗ ਕੋੜੋਂ ਸਿੱਖਦੀ ਤੋਰਾ, ਦੱਸ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਾਨ ਸੁਖਾਉਣੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਜਦ ਵਾਲ ਸੁਖਾਉਣੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਸੁਲਫੇ ਵਾਂਗੂ ਚੜਦੀਆਂ ਲੋਰਾਂ, ਜੋ ਕਹੇਗੀ ਜੱਟ ਕਰ ਜੁਗੋਰੀਏ, ਤੁਮਾਂ ਦਾ ਚੰਗਾ ਸਰ ਜੁਗੋਰੀਏ, ਤੁਸੀਂ ਐਵੇਂ ਨਾ ਡਰੋ ਕਦੇ ਮਿਲ ਕੇ ਬੈਠੋ। ਚੈੱਕ ਇਨ ਮਿਲੇਗਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਟਾਈਮ ਰੂਮ ਰੈਡੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, 10 ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਰੂਮ ਮਿਲੇਗਾ, 2 ਜਾਂ 3 ਵਜੇ ਹੋਤਾ ਹੈ ਚੈੱਕ ਇਨ। ਥਕਾਵਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ,
भूख भी लग रही है, ऑर्डर कर लो ना पहले, ऑर्डर करके रख लेते हैं एंड अभी फिर रूम पे जाके बात करेंगे यार आप लोगों से, ठीक है। तो यार फाइनली रूम में चेक इन कर लिया है, जो रिसेप्शन पे था वो इंडियन ही बंदा था तो उसने थोड़ा सा फटाफट काम करा दिया, वरना कह रहा था कि ग्रुप आया हुआ है पहले उनका चेक इन होता तो बहुत टाइम लगता आप लोगों को, तो बीच में करवा के फटाफट करवा दिया उसने काम, चल ठीक है। बाकी मैं कह रहा था हमारा एक्सपीरियंस दुबई में, इफ़ आई कंपेयर टू बाली जो बिल्कुल फर्स्ट एक्सपीरियंस था, लोग इतने वेलकमिंग नहीं लगे हमें यहाँ, आई डोंट नो वाई, मतलब मेरे को और अर्शदा दोनों को ये फील हुआ कि लोग इतने ज़्यादा वेलकमिंग नहीं है जितने कि बाली में थे, ये चीज़ हमने नोटिस किया। बाकी लेट्स सी, अभी तो जस्ट आए हैं होटल में चेक इन किया। करिए प्यार दी आज काली काली रात मार दी, देखो तारियां दी लो हाथ ता फड़ो, कदे नहीं छड़दा यार नी तेरी तू तो मैं जान वार नी, तुसी हुक्म करो कदे मिलके बैठो। All it took was a single glance, yeah it's true girl I love you bad, ooh baby got your hands on me, I get so dirty but you look so clean, I just wanna show you what I'm... तो रूम ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है सच, मेनली तो हमें रेस्ट ही करना है, खाना हमने ऑर्डर कर लिया है। किस ऐप से ऑर्डर किया है, जब भी दुबई में आओ भाई इस ऐप से ही ऑर्डर करना, करीम से ऑर्डर किया है खाना, इंडियन फूड है, वो खाएंगे रेस्ट करेंगे उसके बाद जाएंगे, शाम को मैं बताऊंगा कहाँ जाएंगे, वो भी बहुत तगड़ी चीज़ है जो हमने पहले दिन प्लान करी है, ठीक है। तो बस खाने का वेट कर रहे हैं अब। ओह भाई फाइनली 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 जाके खाना आ गया है और दिखने में तो उम्मीद से बेटर लग रहा है, दिखाता तुम्हें हमने मंगाया था कौन सा प्लेस है, ये रॉयल पराठा, वो प्लेस रॉयल पराठा, सो पैकिंग तो काफ़ी अच्छी कर रखी है, लेट्स सी कैसा निकलता है, आते हैं भाई। यहाँ मूवी चल रही है बरेली की बर्फी, भाई अपनी बोट पे जा रहे हैं जा रहे हैं जा रहे हैं। सो वेलकम बैक भाई, तो हम आ गए हैं क्रूज पे, तो यही वो सरप्राइज है जो मैं आप लोगों को बात करूँ, बिल्कुल एंड मोमेंट पे पहुँचे हैं यहाँ पे, जो हमारा ग्रुप है वो थोड़ा लेट हो गए थे, बाकी लोग बिल्कुल एंड मोमेंट पे पहुँचे हैं, हमें जाना तो मतलब इसके ऊपर एक और है वहाँ पे जाना था बट अनफॉर्चुनेटली वो सीट पहले फिल हो गई, बट जाएंगे बाद में जब शो वगैरह होगा। बाहर का व्यू नेक्स्ट लेवल, मिलके बैठो गल करिए प्यार दी आज काली काली रात मार दी, देखो तारियां दिलो हाथ ता फड़ो, कदे नहीं छड़दा यार नी तेरी तो दो जान वार नी, तुसी हुक्म करो नी टोरा कट दी रहनी है हस दी रहनी है। बहुत सही एक्सपीरियंस, आते ही मतलब सोने के बाद हम सीधे यहाँ आ गए थे, वक्त टाइम ही नहीं मिला मतलब व्लॉगिंग करने का रास्ते में, बट अभी तुम्हें जाते हुए दिखाऊंगा कि सिटी कैसी है, बहुत नेक्स्ट लेवल ये एक्सपीरियंस। तो दुबई आओ तो भाई जरूरी लाइट शो वाला क्रूज पे मस्ट डू है, बहुत सही था। पैर में दर्द हो रहा है क्योंकि हील्स पहनी हुई है इसलिए, थोड़ा सा आगे तक जाना है उसके बाद हमारी जो ड्राइवर भाई हैं वो आएंगे लेने, फिर मैं आपको दिखाता हूँ सिटी, उस टाइम भी दिखा पाया तब दिखाऊंगा आप लोगों को नेक्स्ट, ठीक है। सजदी रहनी है होर की दिली मेरे करके, नजर मिला ली मैं ऐनक ला ली मैं यादें गानी पाली मैं। हेलो भाई, तो कल रात को वहाँ से आते भाई सो गए थे सिटी, तो पूरा भी नहीं दिखा पाया क्योंकि नींद इतनी ज़्यादा आ रही थी, तो उसके बाद सो गए थे। अब इस व्लॉग को मैं एंड करने वाला, बट एंड करने से पहले मैं जिम आ गया, मैंने जिम करके एंड करके जिम करूँगा, फिर उसके बाद ब्लॉग को एंड करेंगे, फिर दूसरा ब्लॉग शुरू करेंगे, ठीक है। एक बार जिम दिखा देता हूँ तुम्हें,
ये देखो भाई, छोटा है बट सारी मशीनें सब कुछ है। तो फटाफट व्लॉग खत्म करने से पहले वर्कआउट कर लेते हैं थोड़ा सा, लेट्स गो भाई। वर्कआउट हो गया है खत्म, अब चलते हैं रूम पे। एक दो चीज़ें आपसे यहाँ शेयर करनी है, उसके बाद इस व्लॉग को खत्म करेंगे। लेट्स गो। सेवेंथ फ्लोर पे था वो, ये नीचे ब्रेकफास्ट चल रहा है, हम ब्रेकफास्ट करेंगे, निकलेंगे यहाँ से। हाँ जी, तो व्लॉग को एंड करने से पहले दो तीन चीज़ें हैं जो मैंने और अर्चना ने दोनों ने बहुत ज़्यादा डीपली ऑब्जर्व करी हैं दुबई में। फर्स्ट इंप्रेशन हमारा इतना नेक्स्ट लेवल नहीं रहा। क्यों नहीं रहा? क्योंकि जो एयरपोर्ट पे भी लोग थे या फिर जो टैक्सी वाले लोग थे ना, इतने वेलकमिंग नहीं लगे जितने हमें इंडोनेशिया में बाली में लगे थे वेलकमिंग लोग, उतने नहीं लगे। सेकेंड चीज़ है भाई, फूड इज़ वेरी वेरी कॉस्टली, बहुत ज़्यादा सच में, ये हमें रियलाइज़ हुआ। सेकंड चीज़, फूड इज़ वेरी कॉस्टली। एंड थर्ड इज़, आपको पता नहीं है कि जब आप बुकिंग करते हो दुबई में होटल्स वगैरह की, तो उसमें एक टैक्स इंक्लूडेड नहीं होता जो कि टूरिज्म टैक्स, जो यहाँ आपके आपको होटल पे अलग से देना पड़ेगा 15-20 डिपेंडिंग ऑन होटल टू होटल। तो उस चीज़ का ध्यान रखना, जो अगोड़ा में जो भी प्राइस दिखा रहा है उसमें 15-20 ऐड कर लेना, आपको होटल पे ही पे करना पड़ेगा टूरिज्म टैक्स, वो वहाँ नहीं दिखाते। तो ये तीन चीज़ें जो हमें फर्स्ट डे रियलाइज हुई हैं, बाकी और चीज़ें जैसे पता चलेंगी आगे आने वाले ब्लॉग में शेयर कर देंगे, ठीक है? और इसके बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लो आगे आने वाले ब्लॉग्स के लिए, बहुत नेक्स्ट लेवल मज़ा आने वाला है। एक और जगह तोड़ जगह जाने वाले हैं हम अभी, बहुत ही क्लासी परफेक्शनिस्ट हर्षा ने चूज़ किया है एज ऑलवेज, ठीक है? चलो टेक केयर एंड सी यू नेक्स्ट व्लॉग, बाय बाय।